टाटा कर्व ईवी में सेफ्टी के मामले में तो दिए हुए हैं दुनिया जहान के फीचर, जैसे कि 6 एयरबैग्स, ABS, EBD और ADAS। पर हम जैसी राह चलती जनता के लिए क्या है इसमें अलग? क्या है भाई? अलग इसमें है ये एक्टिव नॉइज प्रोड्यूसिंग डिवाइस, जिससे कि इसकी थोड़ी आवाज आती है गाड़ी में से। क्योंकि ये इलेक्ट्रिक है तो इंजन की आवाज तो है नहीं, तो कंपनी ने लगाया दिमाग, उन्होंने ये डिवाइस डाली है कि जो राह चलती पेडेस्ट्रियंस जनता है उनको पता चल जाए कि भाई गाड़ी आ रही है और साइड हट जाओ, नहीं तो तुम ठुक जाओगे। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा टाटा कर्व ईवी का, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और हमारे चैनल मोटर वर्ल्ड इंडिया को सब्सक्राइब या फॉलो कर दीजिए।